प्रिय भाई बहनों, मित्रों, साथियों, आप सबको जय मसीह की। मित्रों, आप सब लोगों का आज भोर के समय एडीजीएस मिनिस्ट्री चैनल में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, मुझे पूरी आशा पूरा विश्वास है कि आप सब लोग अच्छी तरह से हैं, स्वस्थ हैं, फिट हैं, सेहतमंद हैं, क्योंकि परमेश्वर आपके साथ में है। हालेलुया। मेरे भाई और बहनों, मित्रों, मेरे साथियों, अगर आप लोग नए लोग हमारी प्रार्थना चैनल में जुड़ते हैं तो साथियों, सबसे पहले चैनल को लाइक करें, चैनल की वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथियों, अगर आप ऐसा करते हैं तो जब हम प्रार्थना का वीडियो भेजते हैं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा और आप सब लोग प्रार्थना में शामिल होंगे। हालेलुया। आज का वचन है साथियों, 2 कुरिन्थियों 5 अध्याय का 10 वचन। अंतिम न्याय टल नहीं सकता। इस संसार के हर एक मनुष्य को अपने सृष्टिकर्ता परमेश्वर के सामने खड़ा रहना होगा और अपने जीवन का हिसाब देना पड़ेगा। हालेलुया। मेरे प्रिय भाई बहनों, मित्रों, मेरे साथियों, अपने जीवन का आपको हिसाब देना है। आपने क्या किया, अच्छा किया, बुरा किया, उसका आपको प्रतिफल मिल जाए। हालेलुया। साथियों, साथियों आपको फल मिले यह बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेरे भाई और बहनों, मित्रों, मेरे साथियों, जो देह के द्वारा आपने कुछ किया है उसका फल आपको मिल जाए, चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो। मेरे भाई बहनों, मित्रों, इस वचन के द्वारा एक महान सच्चाई प्रभु यीशु हमें बताता है, वो है अंतिम न्याय। अंतिम न्याय कौन सा है जो मनुष्य टाल नहीं सकता? साथियों, देश का अंतिम न्यायालय है सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का न्यायालय अंतिम न्याय माना जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने न्याय दिया तो खत्म, परंतु साथियों दूसरा कोई नहीं कर सकता। मेरे भाई और बहन साथियों, इस संसार का न्याय करने की जिसकी योग्यता है वही न्याय कर सकता है। ऐसा ही है एक, वो है प्रभु यीशु मसीह। अंतिम न्याय टल नहीं सकता। इस संसार के हर एक मनुष्य को अपने सृष्टिकर्ता परमेश्वर के सामने खड़ा रहना पड़ेगा और अपने जीवन का हिसाब देना पड़ेगा। साथियों, अगर हर एक मनुष्य को मरने के बाद परमेश्वर के सामने खड़ा रहना है तो इसका सच में अर्थ क्या होता है? जैसे एक लड़का साल भर स्कूल में पढ़ाई करता है और साल के अंत में परीक्षा भवन में जाता है। साथियों, मेरे भाई और बहनों, वह 3 घंटे पेपर लिखता है। साथियों, मेरे भाई और बहनों, ये पेपर लिखने के बाद एक दिन उसका निर्णय होता है। साथियों, पेपर को जांचने वाला अध्यापक जब वो उसका लिखा हुआ जांचता है तो उसको अंक बताता है। परंतु साथियों, मेरे भाई और बहनों, यह सब मिलने के लिए वह 3 घंटे स्कूल में पेपर लिखता है और उसके पहले 1 साल वह स्कूल में पढ़ाई करता है। साथियों, उसी तरह आप सब लोग इस संसार में नहीं बल्कि परीक्षा भवन में और हम पेपर लिख रहे हैं। हालेलुया। साथियों, इस संसार का धन, जो धन आपके पास में है वो सच्चा धन नहीं है। इस संसार का मन सच्चा धन नहीं है। इस संसार में हम कुछ दिनों के लिए, कोई 80 साल तो कोई 100 साल, यह जीना बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि मरने के बाद जो काल है वो असीमित काल है। किसी को नरक की सज़ा मिलती है साथियों, किसी को स्वर्ग की सज़ा। साथियों, जो अनंत काल के लिए नरक में जाएगा, साथियों, जो नरक की सज़ा मिलेगी वो अनंत काल के लिए नरक में जाएगा। जिसको स्वर्ग में जो जाएगा अनंत काल स्वर्ग में रहेगा। हालेलुया। हालेलुया। हालेलुया।
आप इस संसार में जीते समय कितना अच्छा कपड़ा पहनते हो यह महत्वपूर्ण नहीं है। यह आपके पास कितनी भी बड़ी उपाधि हो, पद हो, आप अनपढ़ हो, यह महत्वपूर्ण नहीं है। आप काले हो या गोरे हो, आप ऊंचे नाटे हो, यह महत्वपूर्ण नहीं है। यह सब इस संसार का है और ये कुछ पल का है। 60 साल, 70 साल, 80 साल आप इस संसार में हो तब तक यह है। साथियों, मेरे भाई और बहन, परंतु आप सब लोग ध्यान में रखो कि यह परीक्षा का समय है। फैसला होने के बाद आप अनंत काल के लिए स्वर्ग में जाओगे या अनंत काल के लिए नरक में जाओगे, यह कोई टाल नहीं सकता। हालेलुया, हालेलुया। मेरे भाई और बहनों, मित्रों, मेरे साथियों, आप लोग इस पृथ्वी पर मन न लगाना, यह तो मूर्खता है। यहाँ का धन सच्चा है ऐसा मत सोचो। आपका मन सोना चांदी कागज़ की नोटों में जमीन जायदाद में लगा है। परंतु साथियों, मेरे भाई और बहनों, यह सब झूठ है। यह सब कुछ पल के लिए है। क्या परमेश्वर, क्या देखने वाला परमेश्वर है? क्या परमेश्वर देखता है? क्या आपने इस संसार में परमेश्वर और मनुष्यों पर प्रेम किया है? क्या आपने परमेश्वर की आज्ञा का पालन किया है? यह परमेश्वर की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। साथियों, मेरे भाई और बहन, यीशु किसी भी समय, किसी भी वक्त इस संसार में फिर आ सकता है। इसलिए साथियों, इस संसार में अपना पूरा मन लगाकर मत जिए। इस संसार में इतना दुख है कि उसके दुख की कोई सीमा नहीं है। फिर भी हम इस संसार को चिपक कर रहते हैं। इस संसार से विदा लेना साथियों बहुत ज़रूरी है। जैसे कमल कीचड़ के ऊपर रहता है, वैसे भी हम इस संसार में से ऊपर हमें रहना चाहिए। संसार एक साथियों कीचड़ है। कमल कीचड़ में नहीं रहता तो वो भी वो तो ऊपर रहता है। आपने दूसरों की कितनी सेवा की है, आपने दूसरों का कितना सहन किया है, आपने दूसरों से कितना प्रेम किया है। साथियों, इन बातों पर आपका प्रतिफल निर्भर है। हालेलुया। इसी के साथ साथ साथियों, आपको प्रतिफल मिलेगा। दूसरों पर प्यार करना, इससे अच्छी बात इस संसार में कोई दूसरी बात नहीं है। एक लड़का बीमार है, उसकी माँ उसके लिए 3 दिन से खाना नहीं खाया, तो इससे सुंदर बात क्या हो सकती है? या बड़ी उपाधि मिलना, इससे ये काम सबसे महान है। उपाधि मिलना आसान है, परंतु प्यार करना मुश्किल है। धन हासिल करना आसान है, परंतु प्यार करना मुश्किल है। क्षमा करना, स्वीकार करना बहुत मुश्किल है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। साथियों, आइए हम सब लोग मिल करके प्रार्थना करें। दयालु अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। प्रभु जी, आज भोर के समय आपके चरणों में गिरा कि प्रभु आपने हमारी उम्र को बढ़ाया, हमारी उम्र में एक दिन और जोड़ दिया। मैं इसके लिए धन्यवाद करता हूँ। प्रभु जी, मैं उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ जो लोग आज बीमार हैं। कुछ लोग अस्पताल में भर्ती हैं, कुछ लोग सो गए हैं। परमेश्वर पिता, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। आपने हमें सही सलामत रखा, हमारे पत्नी बच्चों को सही सलामत रखा और पूरे चैनल परिवार को सही सलामत रखा। मैं पूरी आशा, पूरा विश्वास करता हूँ, जैसे रात भर आपने सुरक्षित रखा उसे दिन भर सुरक्षित रखें। मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर पिता, हमारे भाई बहन जितने लोग संतान के लिए परेशान हैं, तो प्रभु जी, मैं शादी को हुए उनके कुछ लोगों का 17 साल, 20 साल, 18 साल, 21 साल, 25 साल, 30 साल, कुछ लोगों को शादी किए 7 साल, 8 साल, 9 साल, 10 साल हो गया है। साथियों, मैं उन भाई बहनों को प्रार्थना करता हूँ परमेश्वर पिता, उन पर आपकी आशीष को बोलता हूँ। प्रभु जी, जो श्राप के बंधन टूट जाए, हमारे भाई बहनों को संतान देकर आप आशीष प्रदान करें। प्रभु जी, मैं उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ जिनको संतान आप दे रहे हैं। NKPSA नाम के लोग हैं, इनको संतान की प्राप्ति परमेश्वर दे रहा है, संतान की आशीष दे दिया। मैं उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ जिनको दर्द और जलन हो रही है, हाथ पैर में
या पेट में जलन हो रही है या सर में जलन हो रहा है, प्रभु जी उनके सर से पैर के नाखून तक तेरे लहू से धोकर शुद्ध करता हूँ, उन पर तेरी आशीष बोलता हूँ। प्रभु जी जलन यीशु मसीह के नाम से सारे शरीर से चली जाए और हमारे भाई बहन चंगे हो जाए। मैं उन भाई बहनों को देखता हूँ जो कि यन के बी या चियल नाम के लोग हैं, जिनके शरीर में जलन है, आज यीशु मसीह के नाम से उनके सारे शरीर की जलन जा रही है। ये हमारे भाई बहन यूपी एमपी के, मैं उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ। साथियों, हमारे भाई बहन से बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि 1 साल से लेकर के 20 साल तक के रोगी हैं, इनको 20 साल तक से बीमारी लगी हुई है। प्रभु जी मैं उन भाई बहनों पर मैं आपकी आशीष बोलता हूँ जो बीमारी से पीड़ित हैं, आज यीशु मसीह के नाम से चंगे हुए, बीमारी के बंधन टूट जाएं। मैं परमेश्वर पिता आपका धन्यवाद करता हूँ। मैं ऐसे लोगों को देखता हूँ RPHL के बी या नाम के लोग हैं, हमारे भाई बहन 15 साल से 20 साल तक के रोगी हैं। प्रभु जी इनके सर से पैर के नाखून तक तेरे लहू से ढांक कर तेरी आशीष होती है। प्रभु जी दया करें परमेश्वर पिता, इनकी बीमारी यीशु मसीह के नाम से चली जाए। जो इनको तकलीफ़ है चलने फिरने में, जो बैठने उठने में तकलीफ़ हो रही है, आज यीशु मसीह के नाम से ये लोग चंगे हो जाएं। जिनके पैर में दर्द है, सारे शरीर में दर्द है, 15-20 साल से दर्द हो रहा है, आज यीशु मसीह के नाम से धुआं की तरह इनके दर्द उड़ जाए। जिन भाई बहनों को दमा की बीमारी है 10 साल 15 साल से, मैं देखता हूँ कि RPHL नाम के लोग हैं। ये लोग, इन सब लोगों को दमा की बीमारी से इस नाम के लोग पीड़ित हैं। प्रभु जी मैं इनके सर से पैर के नाखून तक तेरे लहू से धोकर के शुद्ध करता हूँ, तेरी आशीष बोलता हूँ। यीशु मसीह तेरे नाम से इनकी दमा की बीमारी चली जाए। जो सांस फूलती है, सांस फूलना बंद हो और यीशु मसीह के नाम से लोग चंगे हो जाएं। मैं प्रभु जी मैं आपकी महिमा बढ़ाई और प्रशंसा करता हूँ। मैं परमेश्वर पिता आपका धन्यवाद करता हूँ। मैं अपने उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ। प्रभु जी हमारे कुछ बहनें हैं जिनका नाम है झा से नाम है, आ से नाम है और यश से नाम है। इन भाई बहनों पर मैं आपकी आशीष बोलता हूँ। प्रभु जी इनकी खांसी, कुछ हमारी बहनें हैं खांसी की बीमारी से पीड़ित हैं, कुछ हमारी बहनें हैं जो कि जिनके पास में बेटी नहीं है, बेटा नहीं है, कुछ भाई बहन बेटा मांगते हैं, कुछ बेटी। प्रभु जी इन पर मैं आपकी आशीष बोलता हूँ। आज आशीष यश के लोगों पर आज आशीष उतर रही है। इन लोगों को बेटा और बेटी की आशीष मिल रही है। मैं धन्यवाद करता हूँ परमेश्वर पिता। उन भाई बहनों के लिए प्रार्थना करता हूँ जिनके शरीर में घबराहट रहती है, सो नहीं पाती है, मन में के अंदर बुरे विचार आते हैं, आज यीशु मसीह के नाम से ये लोग चंगे हो रहे हैं। महिमा आपको देता हूँ, प्रार्थना को यीशु के नाम में मांगता हूँ, आमीन।